3 2 1 गो। शुक्र बिल्ला चलो रेडी रेडी ले सानिया की आ गए ला मास। चलो जी बिल्कुल आसान है कर पाएगा कि नहीं? नहीं मुझे पता था ये सेंटर से स्टार्ट हुआ बाहर मिल रहा है। क्या बात है क्या बात है। गुड हो गया एक स्लाइस। हाँ जी एक ही स्लाइस। एक स्लाइस आपके नाम। वाह क्या बात है क्या बात है। चलो जी आपको मैं बिल्कुल शाम दूंगा ठीक है। चलो बस साहब बिल्कुल आसान है ना जी बिल्कुल आसान है। 1 2 नो गलत। चलो उस्मान साहब जैसे चल मारेगा वैसे ही आपने माननी है। चलो उस्मान उठाने दो दो जज। हाँ जी ठीक है ओके गलत हो गया ये नो 6 तक गया 6 तक मुझे पता 6 तक गया और शुरू तुम सेंटर में से ही करते हो। देख लेते अभी देख लेते हैं। वाह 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 यार ये देखता नजर कभी आता दिमाग होता है यार दिमाग नहीं अन्ना दे आवे। क्या बात चलो यार ये कुर्सी भी ये 1.5 पीस ले लिया सब बहुत ही आसान दूंगा आपको। चलो जी हाँ जी उतारो इतनी जल्दी आजो क्या याद करो सामान बताओगे? ओ पापा ने दसा भी ठीक है पीस उतारो तेरा पीस यही सही है यार। छोटा पीस ले गया दो एक मिनट ये उतार तो ले दो। हाँ जी गलत चीटिंग नहीं करनी। अब आएगा मजा। चलो भाई ये लो चलो गुड हो गया। तू किधर बात आई थी? 3 4 5 6 सही हो गया। चलो मैं एक स्लाइस उठा लूंगा। सबसे बड़ा उठाऊंगा सबसे बड़ा रुपया सबसे बड़ा आपने मुंह जुटे जाएगा। चलो भाई तुम ना मुझे इतना पता कि तुम जब आगे को गए हो ना तुम एक छोड़ के गए हो यहाँ से। हाँ जी तो पता नहीं कौन सा छोड़ के गए हैं। ये छोड़ा चलो वाओ नहीं लग जाता माल चौक के यार। चलो चीटर है यार मतलब बंदा इंटेलिजेंट भी होता है। इंटेलिजेंट नहीं चीटर होता है। साथ में दूसरा भी स्लाइस आ जाता है उठ के। चलो जी चलो सीधा हो जाओ चल मार चलो पता चल गया पता। सजा ही मिलेगी ठीक है गलत है
ला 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 ओ भाई ये